गाइस देखिए हमारे घर पे ये एक चिड़िया का बच्चा आया है। इससे क्या कहते हैं गाइस, ये बहुत छोटा, 2 बच्चे थे, एक पता नहीं कहाँ गया। ये देखिए कितनी प्यारी चिड़िया है। ऊँचा इसका पैर, कितने ऊंचे खड़ी हो गई है। इस चिड़िया का नाम क्या कहते हैं गाइस, बताइए ज़रा हमें मैसेज में, कमेंट बॉक्स में डालिए ज़रा। बंद कर दो। हेलो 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 चिड़िया रानी, आपका नाम क्या है? आपके मम्मी डैडी कहाँ गए हैं? आपका भाई बहन जो आपके साथ में है वो कहाँ बिछड़ गया है? हमें डर भी लग रहा है इसको देख के। ये देखिए ये देखिए ये देखिए, ये हमारे आंगन में है। ये पता नहीं कहाँ से आई।